अच्छा तो मैं भाई देखो एक नई चीज़ लेके आया हूँ आपके लिए। नई चीज़ ये देखो दिखाई दे रही होगी मेरे पास। ये पीछे खड़ी हुई है दानिश भाई की बाइक हमारे, और ये अवश भाई की बाइक है हमारी। तो आज मैं इन दोनों का कंपैरिजन करने वाला हूँ, साउंड टेस्ट और दोनों का, एक तो पावर टेस्ट, साउंड टेस्ट और पावर टेस्ट दोनों करूँगा मैं इन दोनों का। भाई दोनों ब्यूटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। देखो अपने सेगमेंट में 390 KTM जो है वो बहुत अच्छी बाइक मानी जाती है इस सीरीज़ में। अब ये है KTM 390 जिसमें भाई ने, हमारे अवश भाई ने लगाया हुआ SC प्रोजेक्ट, और ये है हमारे दानिश भाई की बाइक जिसके अंदर एक्सिल कंपनी फिटेड लगे हुए हैं एग्जॉस्ट। भाई आवाज़ तो चुम्मेश्वरी होती है इसकी यार, आवाज़ का कुछ लेना देना इसका किसी और बाइक से है नहीं, मतलब कंपेयर भी नहीं है यार। जो वीडियो में जो आवाज़ आती है ना इसकी, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक और बहुत बढ़िया आवाज़ आती है इसकी। तो अभी हम दोनों का सबसे पहले करेंगे कंपेयर वीडियो, कंपेयर बनाएंगे साउंड का, पहले बेनेली, फिर उसके बाद 390, फिर उसके बाद पावर टेस्ट करेंगे। पावर टेस्ट करेंगे फर्स्ट गियर में बेनेली कितनी जाती है और फर्स्ट गियर में 390 कितनी जाती है, और फिर उसके बाद एक टेस्ट और करेंगे कि कौन, मतलब ड्रैग रेस टाइप की बनाएंगे, कौन जीतेगी। ठीक है, तो आओ पहले साउंड टेस्ट कर लेते हैं एकदम से, फिर इसके बाद देखेंगे बाकी की दोनों टेस्ट जो हैं इसके, है ना। तो भाई को मैं बुलाता हूँ, हमारे दानिश भाई को और अवश भाई को, कि भाई साहब आ जाओ इधर और एक एक करके हमारे भाइयों को, सारे भाइयों को साउंड टेस्ट करवाओ भाई। बिल्कुल। और उससे पहले क्या करना है, वीडियो देखने से पहले क्या करना है ये तो बताओ। सब्सक्राइब करना है, ये घंटा वाला भाई, ऐसा मत करना कि घंटा दबा दो और भाई इतनी मेहनत करते हैं, सब्सक्राइब करो भाई, ऐसे नहीं होता। हाँ तो भाई देखो अपनी अपनी बाइक पे भाई लोग आ गए। इसका पहले हम साउंड टेस्ट करेंगे दोनों, फिर उसके बाद पावर टेस्ट करेंगे। तो पहले साउंड टेस्ट करते हैं, स्टार्टिंग कर देते हैं। अच्छा तो भाई लोग देखो इसका साउंड आपने सुन लिया। भाई साउंड बहुत लाजवाब था, और पीछे देखो कौन दिखाई दिया हमें, ये देखो ये कौन आ रहा है, ये कौन दिखाई दिया हमें, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। ये हमें देखो कौन दिखाई दिया, हमारे गुरुजी, हमारे बड़े भाई ठेकेदार साहब। हाँ जी ठेकेदार साहब इधर खड़े हुए हैं ध्यान किधर है, नए जूते लेके अच्छा तो भाई साउंड आपने सुना बेनेली का, दानिश भाई की बेनेली का, और अब बारी है हमारे अवश भाई की KTM 390 जो हमारे भाई की RC है, इसके साउंड की बारी है। तो अब स्टार्ट करते हैं ऐसे, फिर इसके बाद दोनों को एक साथ स्टार्ट करेंगे, फिर देखेंगे कौन ज़्यादा लाउड है, और कमेंट करके बताना कि कौन ज़्यादा लाउड है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं अपनी KTM 390 RC। तो भाई आपने आवाज़ सुनी यार, सुनी आवाज़ सुनी। अब मुझे जल्दी जल्दी कमेंट करके बता दो कि यार मतलब अपनी ये बेनेली ज़्यादा अच्छी आवाज़ वाली थी, लाउड थी, या फिर RC 390 लाउड थी। तो भाई अब दोनों को एक साथ इकट्ठा स्टार्ट करते हैं, फिर देखते हैं किसकी आवाज़ इसके अंदर आती है, मतलब ज़्यादा कैप्चर होती है किसकी आवाज़ यार। तो भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरे भाई लोग, ये दोनों आप एक साथ इकट्ठी स्टार्ट कर दो, जो हमारे भाई जो है इसकी आवाज़ सुन सकें।
भाई हिला के रख दिया यार, हिला के रख दिया सही में भाई, हिला के रख दिया। आवाज़ तो बहुत ज़्यादा थी। अब मुझे बस वेट है कि कमेंट आप लोग क्या क्या कर रहे हो, और मुझे कमेंट करके बताओ जल्दी से, फटाफट कमेंट बॉक्स जो है वो भर दो, ये बता के कि भाई किसकी आवाज़ ज़्यादा लाउड थी और स्मूथनेस तो किसकी आवाज़ में थी। वो जहाँ तक मैं सोच रहा हूँ कमेंट उसी के हक में आने वाले हैं। अब थोड़ा सा इसका जो मतलब पावर टेस्ट करते हैं कि पहले गियर में कौन सी कितनी जा रही है या फिर आगे कौन सी निकलेगी। थोड़ा सा पावर टेस्ट कर लेते हैं भाई, क्योंकि 390 भी किसी से कम थोड़ी है। तो भाई लोग देखो, पहले मैं लेके जा रहा हूँ इसका फर्स्ट गियर टेस्ट करने के लिए 390। तो ये ओहो भाई, शॉकर तो बड़ा यार अच्छा है इसका, वाह मस्त शॉकर है। किल स्विच ऑफ है, अच्छा इसमें किल स्विच ऑफ, मतलब जैसे ऑफ होगा ना किल स्विच, तो इसका इसमें लिखा हुआ आता है कि ऑफ है। ये हो गया ऑन, ठीक है भाई। हैंडलिंग तो बहुत ज़्यादा। ये हो गई स्टार्ट। तो भाई इसका मैं टेस्ट करूँगा अभी पहला गियर, यहाँ रोकने के बाद फिर देखेंगे ये पहले गियर में कितनी जाती है। तो भाई स्टार्ट करें, 1 2 3 स्टार्ट। दूसरे गियर में 81। हाँ तो भाई देखो, इसकी परफॉर्मेंस तो मैंने बता दी आपको, फर्स्ट गियर में कितनी गई और सेकंड गियर में कितनी गई। और अब बारी है हमारी दानिश भाई की, जो बाइक है भाई साहब नई नवेली 600 सीसी, जो आवाज़ की वजह से मशहूर है। अब इसकी बारी है। तो ये रही इसकी चाबी। ये चाबी को खोलने का अलग ही मज़ा है। देखो ये एकदम से खुल जाती है जैसे चाकू खुलता है, रामपुरी। तो देखो ये कौन आया। हाँ भाई लड़के, क्या हाल चाल? भाभी कैसी हो? मैं टेस्ट कर रहा हूँ इसका, थोड़ा सा अभी टेस्ट करके। तू आगे ले आ, उधर खड़ी कर दे। तो भाई ये मैंने लगाई चाबी और स्टार्ट, किल स्विच ऑन। ओ हो, ये हो गई स्टार्ट हमारी बेनेली। अब इसका फर्स्ट गियर में टेस्ट करूँगा, देखते हैं कि कितना फ़र्क है इन दोनों के फर्स्ट गियर में। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। क्या? अच्छा तुम्हारा भी एक राउंड। चलो अभी इनका भी एक राउंड ले लेते हैं भाई, रिक्वेस्ट मिली है वहाँ से। देख रहे हो तुम्हारे भाई को जो है वो रिक्वेस्ट मिलती है बाइक चलाने की। अब भाई बाइक चलाने की रिक्वेस्ट मिल रही है तो बाइक तो चलानी पड़ेगी। देखो वैसे बेनेली ये भी है और बेनेली वो भी है, तो फर्स्ट गियर इसका भी मैं टेस्ट कर लूँगा। एक दिन जो है हम कंपेयर वीडियो बनाएंगे इन दोनों की भी ज़रूर, इसकी और इसकी। साउंड इसका देखेंगे और साउंड उसका भी देखेंगे। तो भाई फ़िलहाल ये कंपेयर वाली वीडियो यहीं करते हैं एंड। और सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो यार। मिलता हूँ अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्ते, सत श्री अकाल, बाय बाय, आदाब, डीडीआर, बाय बाय।